तो पड़ेगा, वो वहीं जाएंगे, वहीं भागेंगे। घंटों तो बैठा रहा तो खाया तो नहीं। बड़ा भी होगा ना वहाँ जब छोटा है तो। कोई जरूरी थोड़ी है यार, साफ पानी में होता नहीं है। जहाँ झाड़ियाँ होती है ना बीच में, पतवार, वहाँ सो लेते हैं। जहाँ भी पतवार होगा वहाँ सो लेगा। उसका खाना भी नहीं है पतवार में।